तो गाइस, क्या आप लोग भी ऐसे साउंड इफेक्ट्स को लेना चाहते हो? इन साउंड इफेक्ट्स को बहुत से क्रिएटर अपने वीडियो में लगाते हैं, जैसे डिकोडिंग वाईटी और ट्यूब सेंजी, जिससे आपकी वीडियो इंटरेस्टिंग हो जाती है। और ऐसे साउंड इफेक्ट्स को लेना है तो आपको जाना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें।